हेलो, जय श्री बालाजी सरकार, जय श्री बाबा महाकाल। आज के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है खांसी आना, कफ। बेसिकली खांसी जो होती है दो प्रकार की होती है। सूखी खांसी आती है और बलगम वाली खांसी आती है। बाजार में अधिकतर कफ सिरप में कोडीन ना जैसे नशीले पदार्थ शामिल होते हैं, जिनका नशीला प्रभाव होता है। इससे मरीज को लत के साथ साथ मानसिक गतिविधियों पर बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ता है और बच्चों के साथ साथ और गर्भवती महिलाओं को भी ऐसे सिरप, कोडीन सिरप नहीं लेने चाहिए। डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही लेने चाहिए। लेकिन आज हम बता रहे हैं एसबीएल कंपनी का एक स्टोडर सिरप आता है, स्टोडर कफ सिरप। ये तो बहुत ही एक्सीलेंट रिजल्ट है इसका। एसबीएल के स्टोडर कफ सिरप में कोई नशीला पदार्थ नहीं होता है। खांसी और सांस की कठिनाइयों से मुक्ति दिलाने में सुविधाजनक होता है और इस प्रकार अक्सर एंटीबायोटिक के इस्तेमाल से बचने में भी मदद करता है। स्टोडर कफ सिरप काफ़ी सुरक्षित है, प्रभावी है, सभी आयु वर्गों के लिए उपयुक्त है। इसमें कोई नशीला पदार्थ नहीं होता है। गर्भवती महिलाएं, बच्चों और बुजुर्ग व्यक्तियों के लिए सुरक्षित है। इसको आप कैसे ले सकते हैं? सूखी और बलगम वाली खांसी आ रही हो या गले की खराश हो रही हो, तब इसको आप ले सकते हैं। इसकी डोज जो होती है 1-2 चम्मच दिन में 3 बार, और बच्चे जो है वो आधा चम्मच दिन में 2 से 3 बार तक ले सकते हैं। बड़े लोग 1 से 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। गर्म पानी में 1 कप गर्म पानी लीजिएगा, उसमें डाल दीजिएगा और उससे लीजिएगा तो इसका जो प्रभाव होता है वो बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाता है। इसमें जो मेडिसिन है बहुत ही अच्छी मेडिसिन होती है। पल्सिटिला खांसी के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। पल्सिटिला 3x में है, रूमेक्स है 3x में, जस्टिसिया 3x में है, इपिकार 3x में है, स्पॉन्जिया टोस्टा इज अ वेरी एक्सीलेंट रेमेडी ऑफ द कफ 3x में है। स्टिक्टा एंड कोकस कैक्टिकस, ड्रोसेरा, इफेड्रा, पाइपर नाइग्रम, जिंगरबर सिनेग्रा, ओसिमम सेंट्रम तुलसी, ब्लाटा ओरिएंटलिस, बाल्सम टोबू। आज बहुत सी मेडिसिन, बहुत अच्छी मेडिसिन जो है वो स्टोडर में मिली हुई है। इसके साथ में और अच्छा आप रिस्पॉन्स चाहते हैं तो बायोकिंग नंबर 6 कफ एंड कोल्ड के लिए आता है। इसको आप साथ में 6 गोली दिन में 3 से 4 बार तक ले सकते हैं। बच्चे को 4 गोली 2 से 3 बार तक दीजिए, गर्म पानी के साथ दीजिए, तो काफ़ी हद तक उनको आराम मिल जाएगा खांसी में। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे, जिससे टाइम पे हम जब होम्योपैथी से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं तो आपको जानकारी मिलती रहे। नमस्कार।